तो हेलो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा ये हेड पंप है और इस हेड पंप के चारों तरफ काफ़ी गंदगी ज़्यादा हो रही थी और ये सरकारी स्कूल के अंदर ये हेड पंप है। तो दोस्तों यहाँ पे बच्चे भी पढ़ने के लिए आते हैं और पानी भी पीते हैं। तो दोस्तों यहाँ गंदगी का पानी पीने के कारण जो है बच्चों की जो है तबीयत भी खराब हो जाती है। तो दोस्तों मैंने और मेरी टीम के साथियों ने मिलकर इस हेड पंप की जो है अच्छे से क्लीन कर दिया है। तो दोस्तों हमारा काम अच्छा लगा हो तो शेयर फॉलो कमेंट जरूर करके जाए दोस्तों।